What time is it? You know what time it is. It's time to hit that subscribe button. You know just where it's at. Right down there. Right down there. And it's time to find my Instagram. That's Geekly Amanda. G-E-E-K-L-Y Amanda. It's the same on Twitter. Make sure to follow me there too. And some good discretion. Let's go. I started yesterday, right, watching the Vishnu Puran, and it's like a series by the B.R. Chopra, who they say, you know, is the best telling the Mahabharata, which I haven't watched those, but that's what people could say. It sticks mostly to that story and everything, so that's why I was like, oh, let's check this out. Well, this first episode, I watched the first part of, and then we're going to finish it, but I'm into it. So y'all ready to get this second part started of the first episode? Let's go. फिर आया वो क्षण जिसकी सृष्टि सांस थामे राह दे रहे थे रचना क्रिया का सबसे महान क्षण and where Brahm was like this is the most right मानव जीवन के आगमन का the golden moment from inception mankind. With a fragment of God's soul. I remember that from the teachings of Krishna to Arjuna, that every person has a fragment of God in them. Hey Manu, hey Shatarupa, aap dono milkar सृष्टि में मानव जीवन के प्रारंभ की घोषणा the origin of the human race. जीवन रचना की शक्ति अब मैं आप दोनों को प्रदान करता हूं. Oh, he's saying, now go make more, make plenty more. So Manu was the first man. आप स्त्री. And Sharupa is the first woman. आप दोनों मिलकर मानव जाति का आधार बने. परिवार बनाएंगे. Like in the Bible, it's Adam and Eve, right? And it's Manu and आप दोनों शरीर तो दो हैं, पर प्राण एक one. Oh. एक दूसरे का साथ देंगे, I love that. एक दूसरे के सुख दुख बांटेंगे, जो आज्ञा प्रभु. आप दोनों के कई रूप होंगे, मनु, आप पति पिता पुत्र के रूप धारण करते रहेंगे, That's why it looks, और शतरूपा, complete each other. आप पत्नी माता और पुत्री के रूप में half, करती रही two halves make a whole. आपको मैं स्नेह ममता दया और करुणा की भावनाएं देता हूं That's what he gave women. मनु What's man? आपको संरक्षण nurture and prep. पालन पोषण और परिश्रम की शक्तियां प्रदान करता हूं आप हर पद पर हर स्थिति में और हर स्थान पर शतरूपा की रक्षा करेंगे उसके सुख का ध्यान रखेंगे आज के उपरांत सृष्टि में जीवन स्वयंभू नहीं होगा अब जीवन जन्म लेगा और जन्म देगा हे पिता आपके आदेश का पालन होगा मैं अपने धर्म का पालन करूंगी प्रभु Now get to procreating. I shouldn't be that way. Right? I shouldn't be that way, but I'm just saying that's our job, right? That's a pretty flower. Oh, they're showing all the pretty flowers. Oh, the beautiful earth. Is that Manu? Is it just there's Manu? Oh, he's checking out earth.
He's like, where am I? This is where I'm going to be living, huh? They gave him a nice mustache, too. You know, I'm always checking out the mustaches. I gave him a nice stash. Oh, and the bird, he's checking out all the life around him. Look. Oh. And loving all of God's creatures, right? Loving all of God's creatures. Oh, there she is. चले गए थे आप? आपको पास न पाकर मैं कितनी घबरा गई थी। You the first day on the job and you're already leaving her. Your first day. Oh, she's gorgeous. She is so pretty. He don't have an answer for that either, does he? ऐसे क्या देख रहे हैं आप? देख नहीं रहा हूँ देवी। सोच रहा हूँ। Oh, he's thinking. क्या सोच रहे हैं? यही कि आपके प्रश्न का उत्तर दूं या ऐसे ही आपको निहारता रहूं? क्या आपकी मधुर वाणी सुनता रहूं? ऐसी क्या बात है मुझ में और मेरी वाणी में? आपको सामने पाकर मुझे ऐसा लगा जैसे उषा की लालिमा, पुष्प की कोमलता, चंद्रमा की शीतलता और झरनों की मधुरता। देवी, मैंने भोर भय पंछियों की चहकार सुनी, मैंने सूर्य की पहली किरण छूने पर गलियों की चटकार सुनी, मैंने सरोवर पर वर्षा की पहली बूंद की झनकार सुनी, परंतु उनमें वो संगीत और स्वर लहरी नहीं मिली जो आपकी वाणी में सुनाई थी। विश्वास नहीं होता कि ये सब क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो मुझे छू कर देखिए। सपने को तो हाथों से छुआ भी नहीं जा सकता। So they just automatically husband and wife, it's just them two, right? अब पता चला कि मैं सपना हूँ या सत्य? आप सत्य हैं देवी, सृष्टि का सबसे सुंदर सत्य। Oh, it's so sweet. रमन ने मुझे आपके विषय में बहुत सारी बातें बताई थी, परंतु एक बात नहीं बताई थी जो मैंने अब जान ली है। कौन सी बात? यही कि आप मेरी संगनी नहीं, मेरी आवश्यकता भी हो। आपने अधूरी बात जानी स्वामी। क्यों? पूरी बात यह है कि हम दोनों एक दूसरे की आवश्यकता है। We both need each other. The first happiest marriage. Right? You think like in a few years they're gonna be, when they have kids, then they're gonna be like, you're still beautiful, but you're getting on my nerves. धन्य है आप प्रभु, आज आपकी लीला का एक अनोखा रंग देखा है मैंने। You know, कितना सुंदर है ये संसार, कितनी अनुपम है ये रचना, ये प्रेम, ये भावना, ये स्नेह, मनु और शत्रुपा की भावनाओं में जो फूल से सुगंध, मधु से मिठास और कलियों की कोमलता का अनुभव किया, वैसी भावनाओं से तो हम देवलोक वाले भी वंचित हैं प्रभु। आपको अच्छा लगा महादेवी? बहुत ही अच्छा लगा सर्वेश्वर, बहुत सुंदर, बहुत मधुर। ये भावनाएं और इनको प्रदर्शित करने की शक्ति केवल मानव जाति को मिली है। Really? यदि मानव ने इन भावनाओं की रक्षा की तो ये भावनाएं उसे जीवन की प्रेरणा देंगी, उन्नति की शक्ति देंगी, उसे शांति का मार्ग दिखाएंगी। ये प्रेम, ये स्नेह और एक दूसरे का आदर करने की ये भावना ही मानव जाति को संस्कृति देगी।
सभ्यता देगी। That's what makes उसे उत्थान का मार्ग दिखाएगी। Different from just any other और animal, यदि right? मानव ने इन भावनाओं को त्याग दिया तो वो पशु और पिशाच के स्तर से भी नीचे जा गिरेगा। मेरी तो प्रार्थना है कि ऐसा दिन कभी See, ना that's what I said. ये सुंदर संसार यूं ही बसा रहे, प्रेम की ये शीतल धूप यूं ही बिखरी रहे, जीवन यूं ही मुस्कुराता रहे। As much as मुझे I तो इस धरती और इस जीवन से स्नेह हो गया है प्रभु। Oh, Shiva, as much as I भगवान शिव विष्णु की मुस्कान बता रही कि माता लक्ष्मी ने अभी संसार का एक ही रूप देखा है। दूसरे रूप का ज्ञान तो केवल भगवान विष्णु को ही था। I don't want to know the bad side. कि क्या होगा और वही हुआ, परंतु मानव जन्म के साथ ही मानव के मन में जन्म लिया महत्वाकांक्षाओं ने, लालसाओं ने, मानव जाति बलवान और निर्बल, छोटे और बड़े, निर्धन और धनवान, राजा और रंक के वर्गों में बटने लगे। King and the masses. शक्ति अभिमान में, look at that. बल अत्याचार में और प्रेम व्यभिचार में बदलने लगा। हिंसा भड़क उठे, युद्ध होने लगे। मेरे आंगन में रक्त की बाढ़ आ गई। Why is this making me cry? मैंने मानव को बार बार पुकारा पर हाहाकार में उसने तो मेरी पुकार नहीं सुनी, परंतु मेरी ये पुकार देवलोक तक पहुंच गई। Without everything good, there always has to have the opposite, right? Not evil. Like, if there's good, then there's going to be evil, too. Breaks my heart. Just breaks my heart. I mean, why can't we just all be good? आपके इन सुंदर नैनों में आश्चर्य और विस्मय की छायाएं क्यों तैर रही हैं? Look, Laxmi's the one. किस सोच ने आपके मन को घेर रखा है? कुछ नहीं विश्वेश्वर। I can see it breaks her heart. यही सोच रही थी कि यदि चित्रकार के बनाए चित्र को कोई बिगाड़ दे तो क्या उसे तनिक भी चिंता नहीं होगी? यदि कोई शिल्पकार की बनाई मूर्ति को तोड़ने की चेष्टा करे तो क्या उसे तनिक भी दुख नहीं होगा? यदि कोई चित्रकार अपना चित्र किसी को उपहार में दे दे तो उस चित्र को संभालना उपहार पाने वाले का कर्तव्य है। कोई शिल्पकार अपनी मूर्ति किसी को भेंट दे दे तो उस मूर्ति की देखभाल करना भेंट पाने वाले का कर्तव्य है। वैसे हम समझ गए कि आप पूछना क्या चाहती हैं। आप तो अंतर्यामी हैं। लगता है आप हमारी धरती पर घटने वाली घटनाओं से पीड़ित हो उठी हैं। हाँ पद्मनाभ, मैं बहुत दुखी हूँ। क्यों हो रहा है ये सब? क्यों मजा है ये हाहाकार? प्रेम बनाया था तो घृणा क्यों बनाई? जो हो रहा है हो सकता है वो वही हो जो स्वयं विधाता ने लिखा हो, और अपना लिखा तो स्वयं विधाता भी नहीं मिटा सकते ना। हे महादेवी, हो सकता है कि ये मानव की परीक्षा हो, उसके कर्मों की परीक्षा हो। पर ऐसा संसार और ऐसा मानव आपने बनाया ही क्यों नारायण, जो आपकी बनाई धरती पर अंधेरा फैला रहा है? तो आप क्या चाहती थी कि हम केवल दिन बनाते और रात्रि न बनाते? फिर मानव को अंधेरे उजाले का अंतर कैसे जान पड़ता? विष न होता तो अमृत की महत्ता कैसे जानी जाती? पुष्प के साथ कांटे न होते तो पुष्प के सौंदर्य को कौन जान सकता? पतझड़ न आती तो वसंत ऋतु इतनी सुहानी कैसे लगती? हमने मानव को बनाया है, मानव इतिहास को बनाने का कार्य हमने अपने हाथों में नहीं रखा, वो तो उसी पर छोड़ दिया है। अभी तो उसे अपनी शक्ति का आभास हुआ है, इसी से उसे न्याय अन्याय, सत्य असत्य, धर्म अधर्म और पाप और पुण्य की जानकारी भी होगी। हमने बुद्धि दी है मानव को, विवेक दिया है उसे,
और यदि मानव ने विवेक से कार्य नहीं किया तो, यदि धरती पर रात्रि इसी प्रकार दिन को निगलती रही तो, अंधकार प्रकाश को डसता रहा तो, तब क्या करेंगे आप? She's right there, keeper. चिंता मत कीजिए देवी, यदि असत्य और अधर्म अपनी सीमा को पार कर गए, यदि धर्म की हानि होने लगी तो हम स्वयं धरती पर जाएंगे। हम वचनबद्ध हैं। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। अपनी लीला तो आप ही स्वयं जानते हैं पद्मनाभ। इस प्रकार आरंभ हुआ प्रकाश और अंधकार के युद्ध का इतिहास, असत्य पर सत्य की विजय का इतिहास, अन्याय पर न्याय की विजय की कथा। और इस कथा का पहला अध्याय था मनु और शत्रुपा का पुत्र महाराज उत्तानपाल, जो दिग्विजय करके अपनी राजधानी लौट रहा है। Well, they, look, the world sure did get to work procreate, and look at all those people. It sure did. Maharani Suniti ki jay ho. Maharaj Uttanpad Digvijay se laut kar aa gaye hain. Maharani chal kar unka swagat nahi karengi. So who is she? मैं वहां जाकर क्या करूंगी? उनका स्वागत करने के लिए तो पहले से वहां कोई उपस्थित है। क्षमा करें महारानी, पर आप बड़ी रानी हैं, पटरानी हैं। महाराज के स्वागत का अधिकार तो आप ही को प्राप्त है। अपने स्वागत का अधिकार? Does he have many wives? Is that what? देने ना देने का अधिकार तो महाराज के हाथों में है। You gotta make your wife happy. That was one of the things that Vishnu or Brahm told you. तुम भी ना जाओ पुत्र। क्यों बातें? मैं नहीं चाहती। Oh, she don't want him to go. Why? कि इतनी कम आयु में तुम what? पीड़ा और दुख जैसे really शब्दों का अर्थ जान लो। What did he do to her? तुम्हारे कोमल मन को तनिक भी ठेस लगी ना? तुम्हें सही नहीं कर पाऊंगी। मैं समझा नहीं माता श्री। अभी छोटे हो ना, बहुत सी बातें तुम्हें समझ नहीं आएंगी। पर माता श्री, मैं उसे बिल्कुल व्याकुल हो रहा हूँ। इतने दिनों बाद तो लौटे हैं पिताश्री। जहाँ इतने दिन राह देखी है, थोड़ी देर और प्रतीक्षा नहीं कर सकते? वो यही आएंगे। एक बात पूछूं माते? अवश्य पूछो। क्या वृक्ष की छाया वृक्ष से दूर रह सकती है? कदापि नहीं। तो फिर पुत्र अपने पिता से कैसे दूर रह सकता है? पिता के प्रेम पर पुत्र का जन्म सिद्ध अधिकार है। Look, she's crying out. सारा झगड़ा ही तो अधिकारों का है पुत्र। I don't think she's a good guy. Not from what the wife after, no. Who is she? So she's an, is she another wife? ये उचित नहीं है। क्या उचित नहीं है? महाराज के स्वागत का प्रथम अधिकार। Because you're not the first wife, right? बड़ी रानी को प्राप्त होता है। किंतु ये अधिकार महाराज ने बड़ी रानी से लेकर हमें दे दिया है। क्या अंतर पड़ता है गुरुदेव? That's what happened. दोनों ही हमारी रानियां हैं और दोनों में से कोई भी हमारा स्वागत कर सकती है। राजा प्रजा का आदर्श होता है महाराज,
राजा जो कार्य करता है प्रजा उसी का अनुकरण करती है। राजा मार्गदर्शक होता है, समाज उसके पीछे चलता है। उचित अनुचित की परिभाषा भी राजा ही बनाता है, यथा राजा तथा प्रजा। आज जो कार्य हो रहा है उससे समाज के बड़ों के आदर की परंपरा संकट में आ सकती है, और जब छोटे बड़ों का सम्मान करना छोड़ देंगे तो समाज में और जब समाज में उथल पुथल हो You gotta follow your own rules. You ain't above the law. यदि महाराज परंपराओं को तोड़ना चाहते हैं, तो आपको क्या आपत्ति है गुरुदेव? परंपराएं हमारे आदरणीय पूर्वजों ने बनाई हैं। उन्हें तोड़ने का किसी को अधिकार नहीं है। तो फिर महाराज का क्या निर्णय है? हमारा निर्णय ये है कि महारानी सरुचि ही हमारा स्वागत करेंगी। यदि आपका ये निर्णय है तो फिर किसी का भी उपदेश मुझे रोक नहीं सकता। पति का आदेश मानना ही पत्नी का धर्म है, और ये धर्म मैं निभा कर ही रहूंगी। Oh, and look at her. She knows she's evil, too. Look at her. Is that the end of this one? Jaise chale mahaan jan, vaise chale samaan. This is the end of the season, then, I'm guessing, right? They're just gonna leave it on her? We'll turn it down some. I want to see if they have some more. Well, I'll stop it right there. I'll stop it because I feel like that's the end. Oh, that song was nice. I kind of would like to. Well, but I feel like I'm going to be watching more of these. That's what I'm saying. I'm like, I don't think this is going to be the last one. So I'm already in it. Like, this is like, you know, these are just stories even before the ones I really like before. Because, you know, I've learned a lot about the Lord Ram and Lord Krishna and stuff. But these are like the beginning of time stories. And who messed them up first. That's what I'm saying. I'm like, oh, so you're the one who's going to blame first to be causing some trouble. Causing righteous and unrighteous, just and unjust. Look at her. You even look at her face. It was up there for a minute. She even looked. Look at that face. It's like, oh, she even knows she did some evil. I'm enjoying these. I am. I hope y'all are. Because I'm going to watch. I don't know if I'm going to be able to be reacting to, because these are long. It's like 45-minute episodes. And they got over 100 of them. This ain't even fast episodes like the Mahabharata. So there's a lot. But I'm going to keep watching some of them. Reacting to it. I'm enjoying it. Let me know what you think. Comments, thumbs, all that down below. Until next time. Mwah!